हेलो गाइस, आज हम डिस्कस करेंगे स्क्रीन रिकॉर्डर के साउंड सिस्टम के बारे में। अधिकतर साउंड जो रिकॉर्ड करते हैं उसका आवाज़ नहीं आता है। इसका रीज़न ये है कि हम चलते हैं सबसे पहले साउंड रिकॉर्डर जो ऊपर में है सेटिंग, ये रहा साउंड रिकॉर्डर। इसमें क्लिक करेंगे, होल्ड करेंगे, ये ऑटोमेटिक यहाँ ऑफ रहेगा, इसको ऑन करना है डिफ़ॉल्ट वाला। और ये माइक साउंड रिकॉर्डर ओके कर देंगे। इसमें आप क्वालिटी ले सकते हो कि कितने रेजोल्यूशन में आप डाउनलोड कर सकते हो, हाईएस्ट क्वालिटी वगैरह वगैरह। एक कंडीशन है कैपेबिलिटी वगैरह, इसमें कैमरा वगैरह ऑन कर सकते हो। दैट्स ऑल।